नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कमाल की दुनिया के बारे में जहां टेक्नोलॉजी और इंसानी समझ मिलकर सबसे नन्ही जानों को बचाते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नियोनेटल वेंटिलेटर की, जो किसी जीवन बचाने वाली धुन एक सिम्फनी की तरह काम करती है। असल में ये सिर्फ एक मशीन नहीं है। उन नन्हे बच्चों के लिए जिनकी सांसें बहुत कमजोर हैं, ये उम्मीद की एक लय है, एक भरोसा है कि अगली सांस जरूर आएगी। तो ठीक है, चलिए इसे थोड़ा गहराई से समझते हैं। सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर छोटे बच्चों को, खासकर जो समय से पहले पैदा होते हैं, उन्हें सांस लेने में मदद की जरूरत पड़ती ही क्यों है। असल में उनके फेफड़े पूरी तरह से बने नहीं होते और उन्हें इस दुनिया में अपनी पहली सांसें लेने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ती है। और यहीं पे मैकेनिकल वेंटिलेशन कह सकते हैं सीन में आता है। इसका मकसद बहुत ही सीधा है, दो बहुत जरूरी काम करना। पहला, ये पक्का करना कि बच्चे के खून में भरपूर ऑक्सीजन पहुंचे, और दूसरा, शरीर से खतरनाक कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना। मतलब जिंदगी का एक बहुत ही बेसिक बैलेंस बनाना। तो सवाल ये है कि ये मशीन आखिर मदद करती कैसे है। यहीं पर हमारी सिम्फनी का ऑर्केस्ट्रा सामने आता है। देखिए, वेंटिलेटर के ना अलग अलग मोड्स होते हैं, बिल्कुल अलग अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की तरह। हर एक की अपनी एक खास धुन होती है, अपना एक रोल होता है, और इस पूरे ऑर्केस्ट्रा को एक माहिर कंडक्टर यानी कि डॉक्टर्स और नर्सेज बच्चे की ज़रूरत के हिसाब से चलाते हैं। और देखिए, इस टेक्नोलॉजी की खूबसूरती यही है कि ये सब कुछ या कुछ नहीं वाला मामला नहीं है। एक तरफ जब बच्चा बहुत ही ज्यादा नाजुक हालत में होता है तो एसी मोड होता है, जहां वेंटिलेटर एक मजबूत पिलर की तरह हर सांस का लगभग पूरा काम खुद करता है। वहीं दूसरी तरफ जैसे जैसे बच्चा ठीक होने लगता है, प्रेशर सपोर्ट जैसा मोड होता है, जो बस एक हल्का सा सहारा देता है, बच्चे को खुद सांस लेने के लिए एनकरेज करता है। यही अडेप्ट करने की काबिलियत जिंदगियां बचाती हैं। इन सभी मोड्स के बीच एनआईसीयू यानी नियोनेटल इंटेंसिव केयर यूनिट में एक मोड है जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है, एसआईएमवी। इसकी खूबी इसके स्मार्ट बैलेंस में है। ये मशीन की दी हुई जरूरी सांसों और बच्चे की अपनी कोशिशों के बीच एक पुल की तरह काम करता है, जिससे बच्चे को धीरे धीरे और सेफ तरीके से मजबूत होने में मदद मिलती है। मतलब एक ही साथ सिखाना और सहारा देना। अब जो मॉडर्न वेंटिलेटर्स हैं, उनमें एक बहुत ही कमाल का कह सकते हैं एक स्मार्ट सेफ्टी फीचर होता है, जिसे वॉल्यूम गारंटी या वीजी कहते हैं। आप इसे ऐसे समझिए कि ये एक इंटेलिजेंट गार्ड की तरह है, जो ये पक्का करता है कि बच्चे के छोटे छोटे फेफड़ों में कभी भी बहुत ज्यादा हवा ना चली जाए। ये हर सांस के साथ प्रेशर को अपने आप एडजस्ट करता है, ताकि हवा की मात्रा एकदम परफेक्ट रहे। और ये मात्रा कितनी छोटी होती है पता है? सिर्फ 4 से 6 मिलीलीटर प्रति किलो वजन के हिसाब से। मतलब एक चाय के चम्मच से भी कम हो सकती है। ये प्रिसिजन दिखाती है कि ये टेक्नोलॉजी कितनी ज्यादा एडवांस्ड और नाजुक है, जो इन छोटे फेफड़ों को बचाने के लिए बहुत जरूरी है। अब बात करते हैं उस आवाज की जो अक्सर थोड़ी चिंता पैदा कर देती है, अलार्म की आवाज। लेकिन हमारी सिम्फनी में अलार्म किसी गड़बड़ी का सिग्नल नहीं है। ये तो ऑर्केस्ट्रा का बात करने का तरीका है। ये मशीन का अपने कंडक्टर को ये बताने का तरीका है कि हे, जरा इस इंस्ट्रूमेंट पर ध्यान दो, या संगीत की लय में कुछ बदलाव आया है। तो जब वेंटिलेटर का अलार्म बजता है तो उसका असली मतलब क्या होता है? ये घबराने का नहीं, बल्कि ध्यान देने का बुलावा है। देखिए, ज्यादातर अलार्म दो सीधी सादी वजहों से बजते हैं। एक होता है हाई प्रेशर अलार्म, जिसका सीधा मतलब है कि हवा के रास्ते में कोई रुकावट है, जैसे शायद ट्यूब मुड़ गई हो। और दूसरा होता है लो प्रेशर अलार्म, जिसका मतलब है कि हवा कहीं से लीक हो रही है, जैसे शायद कोई कनेक्शन ढीला हो गया हो। मतलब रुकावट या रिसाव, बस इतना सिंपल है। और याद है, हमने वॉल्यूम गारंटी फीचर की बात की थी। हाँ, तो उसके भी अपने अलार्म होते हैं। अगर दी जाने वाली हवा की मात्रा कम हो जाती है, तो ये इस बात का संकेत हो सकता है कि फेफड़ों की हालत बिगड़ रही है या कोई नया लीक शुरू हो गया है। और मजे की बात यह है कि कभी-कभी हवा की मात्रा का बढ़ना एक अच्छा साइन हो सकता है, जिसका मतलब ये भी हो सकता है कि बच्चे के फेफड़े अब बेहतर हो रहे हैं। तो हमने ऑर्केस्ट्रा की बात कर ली, उसके इंस्ट्रूमेंट्स की और उनके बात करने के तरीके की। पर इस पूरी सिम्फनी का जो सबसे अहम हिस्सा है, वो है इसका कंडक्टर, एनआईसीयू की नर्स और पूरी मेडिकल टीम।
मशीनें डेटा देती हैं, अलार्म अपनी धुन सुनाते हैं, लेकिन उस संगीत को समझकर उसे जिंदगी बचाने वाले एक्शन में बदलने की कला तो सिर्फ इन्हीं इंसानों के पास है। तो जब भी कोई अलार्म बजता है ना, तो एक तय तरीके को फॉलो किया जाता है और इसका पहला सबसे जरूरी नियम हमेशा एक ही होता है। मशीन से पहले बच्चे को देखो। बच्चे का रंग कैसा है, उसकी छाती ऊपर नीचे हो रही है या नहीं। मरीज हमेशा हमेशा पहली प्राथमिकता होता है। तो एक तरह से नर्स सिर्फ देखभाल नहीं कर रही, वो एक इंटरप्रेटर है, एक दुभाषिया है। वो मशीन की टेक्निकल भाषा को देखभाल की इंसानी भाषा में ट्रांसलेट करती है। ये टेक्नोलॉजी और इंसान के स्पर्श का, डेटा और दया का एक बहुत ही खूबसूरत तालमेल है जो उस सिम्फनी को पूरा करता है। और इस दुनिया का एक गोल्डन रूल है, एक ऐसा नियम जिसे कभी कभी भी नहीं तोड़ा जाता। किसी भी हालत में बिना जांच किए अलार्म को कभी म्यूट मत करो। हर बीप एक कहानी बताती है और उस कहानी को सुनना और समझना ही जिंदगी बचाता है। तो आखिर में सवाल यही रह जाता है, जब किसी की जिंदगी दांव पर लगी हो तो इंसान और मशीन के इस कमाल के तालमेल पर भरोसा आखिर बनता कैसे है? ये सिर्फ साइंस नहीं है, ये भरोसे का भी एक अद्भुत काम है जो हर दिन दुनिया भर के NICUs में होता है।